हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। तो आज हम यामाहा RX 135 की साउंड चेक करेंगे विद मफलर और विदाउट मफलर। तो फ़िलहाल तो मफलर बीच में ही है, तो आप पहले विद मफलर साउंड चेक कीजिए। विद मफलर साउंड बहुत अच्छी है, प्यारी सी साउंड है, ना ज़्यादा लाउड है। तो अब मफलर को निकाल कर चेक करते हैं। तो विदाउट मफल काफ़ी ज़्यादा आवाज़ में डिफरेंस आ जाता है, आवाज़ काफ़ी ज़्यादा लाउड हो जाती है। लेकिन जो जेन्युइन साउंड है, ओरिजिनल साउंड है, वही सबसे मुझे प्यारी लगी। बाकी तो आपको